नमस्ते, कैसे हैं आप सब? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। तो हाजिर हूँ मैं आज स्नीजिंग वीडियो का सेकंड पार्ट लेकर। तो इसमें स्नीजिंग वीडियो देखती हूँ, 2-3 रिक्वेस्ट आई थी कि दोबारा से करो, और तो हाजिर हूँ मैं आज इससे घास से स्नीजिंग करती हूँ, देखती हूँ होती है कि नहीं। और प्लीज़ यार लाइक कर दिया करो प्लीज़ मेरी वीडियो को, और नहीं हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो और बगल में बनी बेल आइकन ऑन कर दिया करो। वैसे भी मेरा गला बहुत ज़्यादा जाम हो रहा है, तो प्लीज़ कोई माइंड मत। तो शुरू करते हैं अपना स्नीजिंग चैलेंज वीडियो को, बने रहिएगा लास्ट तक। देखती हूँ आज स्नीजिंग होती है कि नहीं, और नोज पूरा करूँगी मैं। ओह माय गॉड। बहुत कर रही हूँ इस टाइम, तो सर्दी भी हो रही है बहुत ज्यादा। इसमें करते हैं, बहुत तेज की सीख आई ना, सीख आई है, छींक आई। हो रहा ओ माय गॉड। इतनी तेज तेज छींक आ रही है मेरे को। और करती हूँ। मर गई, बहुत तेज तेज छींक आ रही है, सर्दी हो रही है ना, मेरा गला बैठा हुआ है बिल्कुल। ओ माय गॉड। बस अब नहीं होगा, मेरे सिर में और सीने में बहुत दर्द हो रहा है, क्योंकि अभी मेरे को सर्दी भी बहुत तेज़ की लगी हुई है। और आप लोगों ने देखा कि मेरी आवाज़ बहुत चेंज है। तो प्लीज़ यार, अगर वीडियो पसंद आई तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच। मिलती हूँ किसी अगली वीडियो में। थैंक यू एंड बाय बाय।